दोस्तों निसान इंडिया एक ऐसी कार कंपनी जिसके पास मार्केट पे सिर्फ दो ही प्रोडक्ट हैं और जिसमें से एक प्रोडक्ट यानी निसान एक्सट्रेल तो कुछ समय पहले ही आया है और कुछ खास मार्केट में कर भी नहीं पा रहा क्योंकि भाई उसकी प्राइसिंग ही कुछ ऐसी रख दी, ऊपर से फॉर्च्यूनर से मुकाबला है। एनीवेज यानी देखा जाए तो कंपनी के पास भारतीय बाजार में सिर्फ एक ही प्रोडक्ट है जिसके दम पर टिकी हुई है और वो है निसान मैग्नाइट। लेकिन अब कंपनी इस एसयूवी को अपडेट करने जा रही है, इसका फेसलिफ्ट लॉन्च करने जा रही है। लॉन्चिंग कब है भाई? लॉन्चिंग होने वाली है 4 अक्टूबर को और लॉन्च से पहले ही इसके अधिकतर फीचर्स का खुलासा हो चुका है जिसकी पूरी डिटेल इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। आपको पूरी डिटेल पता लगेगी, यहां तक कि इसकी एक्सपेक्टेड कीमत क्या हो सकती है ये भी हम आपको बताने वाले हैं। देखिए, लॉन्च से पहले ही निसान मैग्नाइट फेसलिफ्ट को टेस्टिंग के दौरान कई बार देखा जा चुका है और इसके अलावा निसान इंडिया ने भी मैग्नाइट फेसलिफ्ट के कई नए टीजर जारी कर दिए हैं। एक और जो नया टीजर आया है ना, उसमें निसान इंडिया ने मैग्नाइट फेसलिफ्ट के लिए कैप्शन में क्या लिखा है, 1 कार 1 वर्ल्ड कमिंग सून। इसके साथ में जो लेटेस्ट टीजर है उसमें कंपनी ने दावा किया है कि इस गाड़ी में आपको 20 से भी ज्यादा बेस्ट इन सेगमेंट एंड फर्स्ट इन सेगमेंट फीचर्स मिलने वाले हैं। तो आइए समझते हैं कि क्या क्या फीचर्स और बदलाव इस कार में आपको देखने को मिल सकते हैं। देखिए, निसान मैग्नाइट फेसलिफ्ट के डिजाइन में बड़े बदलाव देखने को मिलने वाले हैं। सबसे पहला जो बदलाव होगा वो इस फेसलिफ्ट में बम्पर के रूप में देखने को मिलेगा, रीडिजाइन बम्पर मिलेगा। इसके अलावा जो फ्रंट फेसिया है वो भी नया मिलने वाला है और जो एक बड़ा बदलाव है वो है इसके ग्रिल में। भाई, पहले के मुकाबले बड़ी ग्रिल आपको देखने को मिलने वाली है जो कि कंपनी अपने टीजर में पहले ही दिखा चुकी है। साथ ही जो इसके हेडलैम्प है वो भी रीडिजाइन किए जा सकते हैं। इसके अलावा जो दूसरा बड़ा बदलाव मिलेगा आपको साइड में, वो मिलेंगे इसके अलॉय व्हील। 6 स्पोक डुअल टोन डायमंड कट अलॉय व्हील देखने को मिल सकते हैं इस गाड़ी में। हालांकि अगर इसके साइज की बात करें तो वो पहले जैसा ही रह सकता है, 16 इंच का, यानी साइज में कोई बदलाव नहीं है। पीछे अगर आप आएंगे तो टेल लैंप का डिजाइन भी एकदम नया देखने को मिलने वाला है। एक्सटीरियर की बात तो हो गई, अब इंटीरियर पे चलते हैं और इसके फीचर्स को भी जान लेते हैं कि इसमें क्या क्या फीचर्स मिलेंगे। देखो, मैग्नाइट जो है वो पहले से ही एक फीचर लोडेड गाड़ी है, काफी फीचर ऑफर करती है, लेकिन अब इसकी फीचर लिस्ट और भी लंबी होने वाली है। कार में वेंटिलेटेड सीट्स देखने को मिल सकती है। इसके अलावा इलेक्ट्रिक सनरूफ दिया जा सकता है और नई सीट अपॉल्स्ट्री भी आपको देखने को मिल सकती है। इसमें पहले की ही तरह एप्पल कारप्ले और एंड्रॉइड ऑटो के साथ 9 इंच का टच स्क्रीन डिस्प्ले मिल सकता है। ड्राइवर के लिए भी पहले से ही डिजिटल डिस्प्ले ऑफर करती है और हो सकता है वही 7 इंच का साइज अभी भी कैरी फॉरवर्ड किया जाए। और साथ में भाई एम्बिएंट लाइटिंग, वायरलेस चार्जिंग, पुश बटन स्टार्ट स्टॉप जैसे फीचर्स तो मिलते ही रहेंगे। देखो, सेफ्टी वाइज भी ना मैग्नाइट में बहुत सारे फीचर्स ऑफर किए जाते हैं और उन्हें भी इस बार कैरी फॉरवर्ड किया जा सकता है। जैसे कि आपको एज स्टैंडर्ड 6 एयर बैग्स मिल सकते हैं। 360 डिग्री कैमरा भी इसमें पहले से ही दिया जाता है और इस बार भी आप ग्रिल पर एक कैमरा देख सकते हैं जो कि बता रहा है कि इसमें 360 डिग्री कैमरा तो दिया ही गया है और कहीं एडैस ना दे दिया जाए उसका भी मुझे फिलहाल तो डाउट है। साथ में आपको टायर प्रेशर मॉनिटरिंग सिस्टम भी मैग्नाइट में देखने को मिल जाता है। इंजन की बात कर लेते हैं तो उसमें कंपनी ने कोई बदलाव नहीं किया है। ऐसा माना जा रहा है कि कोई चेंजेस देखने को नहीं मिलने वाले। आपको पहले की ही तरह पावर ट्रेन ऑप्शन मिलेंगे, यानी आपको 1 लीटर का जो 3 सिलेंडर पेट्रोल इंजन है वही मिलने वाला है जो कि 72 bhp ऑफर करता है और साथ में 96 Nm का मैक्सिमम टॉर्क ऑफर करता है। जो दूसरा इंजन है वो 1 लीटर का टर्बोचार्ज पेट्रोल इंजन है जो कि थोड़ा ज्यादा पावरफुल रहता है क्योंकि इसमें आपको 100 bhp मिलेगी और 160 Nm का टॉर्क इसमें मैक्सिमम मिल सकता है। साथ में आपको मैनुअल और ऑटोमेटिक दोनों तरह के गियर बॉक्स ऑप्शन मिलते रहेंगे। अब बात आती है भाई कीमत क्या हो सकती है। देखो, फिलहाल जो इसकी कीमत है ना वो 6 लाख रुपए से शुरू होती है और लगभग 11,27,000 रुपए एक शोरूम चली जाती है पैन इंडिया। लेकिन जो नए फीचर्स के साथ नया फेसलिफ्ट वर्जन लॉन्च होने वाला है, ऑब्वियसली कीमत थोड़ी सी बढ़ सकती है और उम्मीद की जा रही है कि जो कीमत में इजाफा होगा उसके बाद जिसकी स्टार्टिंग प्राइस होगा वो 6,30,000 रुपए के आसपास हो सकता है। तो ये थी भाई सारी डिटेल निसान मैग्नाइट फेसलिफ्ट के बारे में। 4 अक्टूबर को लॉन्च हो रही है, उस लॉन्च में हम भी जाएंगे और क्या नई गाड़ी के रूप में आपको मिलने वाला है वो सारी डिटेल उस वीडियो में हम आपको देने वाले हैं। तो फिर भी अगर आपका कोई सवाल है तो वो कमेंट में हमें आप जरूर पूछ लेना, हम कोशिश करेंगे उसका जवाब देने का।